समझ के बिल्कुल बाहर है। लेकिन प्रधानमंत्री का तोतों के साथ खेलना वाकई मुझे पसंद आया, क्योंकि तोते को जो सिखा दो तो वो वही बोलता है और प्रधानमंत्री जी के समर्थक जो हैं वो वही बोलते हैं। दोस्तों नमस्कार। जंगल में मोर नाचा, ये तो कहावत सुनी थी, लेकिन प्रधानमंत्री आवास पर मोर नाचता हुआ सबने देखा भी और महसूस भी किया, उसको बुरी तरह से ट्रोल भी किया। अब प्रधानमंत्री मोदी जी फिर से ट्रोल होने लगे हैं। उनका एक सीन आ रहा है, गुजरात गए हुए हैं आजकल। गुजरात 2 दिवसीय दौरे पर हैं प्रधानमंत्री मोदी जी, और उन्होंने वहां पर एक ऐसे वनगमन किया, वन का मतलब अध्ययन किया, और जिसमें औषधीय पार्क बोला गया है, जो बनाया गया है, उसको देखा। उसके बाद वो एक बच्चों की गाड़ी में चढ़े, वहां तक गए, और उसके बाद फिर कुछ तोतों के साथ खेले, और कुछ तोतों और कबूतरों के साथ खेलने की आदत वैसे बाबा राम रहीम की भी थी। वो सिमिलर सा लगा कि पंछी प्रेम सबको होता ही है, लेकिन ये जो तोता प्रेम की तस्वीरें जो मीडिया पर ट्रोल होने लगी, इनसे कई सवाल उठने लगे। प्रधानमंत्री मोदी जी उन पीड़ित मनुष्य या मानव के पास या वहाँ तक क्यों नहीं जाते जो वाकई में कानून के सताए हुए होते हैं, जिनको न्याय नहीं मिल पाता। लेकिन मोर की बाद अब पिकॉक का नंबर आ गया, लेकिन लोगों के रोज़गार का नंबर अभी तक नहीं आया। लोगों को इंसाफ चाहिए या रोज़गार चाहिए। हालांकि मीडिया में दिखाया जाता है, बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, राज्य सरकार जब भारतीय जनता पार्टी की हैं कि हम इतने लाख रोज़गार दे रहे हैं, इतने लाख रोज़गार पैदा कर रहे हैं, लेकिन ज़मीन पे दिखाई कहाँ दे रहे हैं। मोदी जी आज सी प्लेन पर भी चढ़ेंगे। जब भी चुनाव होता है या उपचुनाव होता है कहीं, तो इसी तरह का एक परसेप्शन बनाने की कोशिश की जाती है प्रधानमंत्री मोदी जी का, कि सबसे शक्तिशाली और सबसे आधुनिक विचारधारा रखने वाले हैं प्रधानमंत्री मोदी जी, और सरदार पटेल के हैं मोदी जी। कभी पटेल जी को उनका बता दिया जाता है, कभी कुछ कर दिया जाता है, लेकिन गांधी जी के आड़ में फिर गोड से भक्त जो है गांधी जी का पुतला भी तोड़ देते हैं। तो ये तो एक शुरुआत है, कुछ समझ में नहीं आता किस तरह की सियासत है, किस तरह की सोच है, समझ के बिल्कुल बाहर है। लेकिन प्रधानमंत्री का तोतों के साथ खेलना वाकई मुझे पसंद आया, क्योंकि तोते को जो सिखा दो तो वो वही बोलता है और प्रधानमंत्री जी के समर्थक जो हैं वो वही बोलते हैं जो उनको सिखाया जाता है। तो अब समझ में आया, एक प्रतीकात्मक प्रतीक बना दिया प्रधानमंत्री मोदी जी ने तोते पर हाथ फेर कर, और तोते ने भी हाँ में सर हिला दिया, पंख हिला करके। चलिए दोस्तों, अपने विचार और कॉमेंट करना मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार, जय हिंद।